सावन का पावन महीना, और इस पावन महीने में हर कोई शिवलिंग को जल चढ़ाता है। पर आपको क्या पता है कि शिवलिंग पूजने की पावन परंपरा कहाँ से शुरू हुई? तो आज है हम उत्तराखंड में जागेश्वर के घने देवदार जंगलों के बीच छुपे जागेश्वर धाम मंदिर में। 2500 साल पुराना प्राचीन मंदिर, जहां से शिवलिंग के पूजा की प्रथा शुरू हुई और इसी मंदिर में महामृत्युंजय का मंत्र उजागर हुआ। इस मंदिर में पूरे 108 प्राचीन शिवलिंग हैं, जिनकी पूजा आज भी होती है। तो इस सावन भोलेनाथ को जल चढ़ाने आप सभी जागेश्वर धाम जरूर आएं।